नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आइए दोस्तों, आपको भारत के मौसम के बारे में पूरी जानकारी देते हैं कि आने वाले 24 घंटों में भारत के किन क्षेत्रों में तेज बारिश हो सकती है। भारतीय मौसम विभाग ने चेतावनी जारी करते हुए कहा है कि कुछ क्षेत्रों में आने वाले 24 घंटों में तेज बारिश हो सकती है। चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले मेरा आपसे निवेदन है कि आप लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास वाले घंटी के बटन को जरूर दबा लें ताकि आने वाले वीडियो की आपको सूचना मिलती रहे। चलिए दोस्तों, पहले बात कर लेते हैं पिछले 24 घंटों के दौरान भारत के किन क्षेत्रों में तेज बारिश हुई और किन क्षेत्रों में कोहरा छाया रहा। पिछले 24 घंटों के दौरान दक्षिणी आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु तट के कुछ हिस्सों में भारी से अति भारी बारिश देखी गई है। इसी के साथ केरल, आंतरिक तमिलनाडु में भी हल्की से मध्यम बारिश दर्ज की गई है। जम्मू कश्मीर, उत्तरी हिमाचल प्रदेश में हल्की बारिश और बर्फबारी देखी गई है। उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश के मध्य भागों में और दक्षिणी कर्नाटक में कई कई बारिश रिकॉर्ड की गई है। इसी के साथ उत्तरी राजस्थान, दक्षिणी हरियाणा और दिल्ली के कुछ हिस्सों में सुबह के समय घना कोहरा छाया रहा, जबकि राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल और पूर्वोत्तर राज्यों में मध्यम से घने कोहरे के आसार देखे गए। चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं आने वाले 24 घंटों में भारत के किन क्षेत्रों में तेज बारिश हो सकती है। भारतीय मौसम विभाग का कहना है कि आने वाले 24 घंटों के दौरान तमिलनाडु के तटीय भागों और केरल में मध्यम से भारी बारिश की संभावना जताई गई है। साथ ही कुछ स्थानों पर मूसलाधार बारिश भी हो सकती है। आंतरिक तमिलनाडु, दक्षिणी तटीय आंध्र प्रदेश, दक्षिणी कर्नाटक और आसपास के हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। इसी के साथ उत्तरी आंध्र प्रदेश, उत्तरी तेलंगाना, दक्षिणी मध्य महाराष्ट्र और दक्षिणी कोणक गोवा में कुछ स्थानों पर हल्की बारिश हो सकती है। दक्षिणी ओडिशा, छत्तीसगढ़, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, जम्मू कश्मीर और उत्तरी हिमाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश होने की उम्मीद जताई गई है। भारतीय मौसम विभाग का कहना है कि उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान, मध्य प्रदेश के कुछ क्षेत्रों में हल्की बूंदाबांदी हो सकती है और बूंदाबांदी होने के कारण तापमान में कमी आ सकती है। इसी के साथ दोस्तों, मैं आपको बता दें कि जम्मू और कश्मीर पर एक कमजोर पश्चिमी विक्षोभ दिखाई दे रहा है। पश्चिम पंजाब और आसपास के क्षेत्रों पर एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है। भारतीय मौसम विभाग का कहना है कि 5 दिसंबर के बाद देश के कुछ क्षेत्रों में घना कोहरा छाए रहने की भी संभावना जताई गई है। उत्तरी भारत के कुछ क्षेत्रों में घना कोहरा तेज हो सकता है। अगर दोस्तों आप भी सभी प्रकार की खबर जानना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। यहाँ पर आपको मौसम के बारे में रोजाना जानकारी दी जाती है, तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। अगला वीडियो है, तब तक के लिए जय हिंद।